साथियों इस वीडियो में ये दिखाता है कि पेन के ऊपर च्युइंगम चिपक जाती है। इसको छुड़ाने के लिए जैसे उसके ऊपर बर्फ रखता है तो कुछ ही मिनटों में इसको हटाते ही तुरंत साफ हो जाता है। लेकिन इस बंदे वीडियो पे जरा भी यकीन नहीं होता। वीडियो रियल फेक जानने के लिए च्युइंगम खा के पेन के ऊपर चिपका देता है। दोस्तों अब देखना ये है कि क्या जैसे उसके ऊपर बर्फ रखेगा क्या वो आसानी से च्युइंगम निकलेगा या नहीं। इसको जानने से पहले माँ के लिए सभी लाइक सब्सक्राइब करते हैं। तो आज देख लेता हूँ कितने बंदे अपने पापा से प्यार करते हैं। जो अपने पापा से प्यार करते हैं इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ये कोई कसम नहीं है। कमेंट में आई लव यू पापा लिखना जल्दी से लिख दो। दोस्तों पेन के ऊपर चिपके च्युइंगम के ऊपर जैसी बर्फ रखता हो तो कुछ ही मिनटों में तुरंत ही साफ हो जाता है। मतलब ट्रिक तो सच में काम करती है।